अस्सलाम वालेकुम भाई लोग ये सऊदी की ग्रिल कैसी टेसी है। इसका ग्रिल देखिए कैसा खुलता है। हमारे टेक्नीशियन साहब इसको सेटिंग कर रहे हैं रिमोट में। लगाओ भाई, खोलो ग्रिल खोलो इसकी। देखिए भाई एंटीक मॉडल है ग्रिल का ये। देखिए भाई माशाल्लाह माशाल्लाह, मच्छी का मुंह खुले सर का ग्रिल खुल रही है इसकी। माशाल्लाह माशाल्लाह, देखिए भाई ऐसा खुलेगी ग्रिल की कैसी टेसी नया मॉडल। देखिए भाई इसकी सेटिंग रिमोट में है, आप मैनुअल पढ़ेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा। उस्ताद बंद करो। देखिए भाई बंद करने का भी तरीका इसको रिमोट में ही है। आप मैनुअल देखो, लाजिम मैनुअल के बगैर काम नहीं होगा ग्रिल का है। देखिए भाई देखिए, माशाल्लाह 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 भाई माशाल्लाह। मजा आ गया।